ऐसे फैक्ट्स जिसे आपको जानना चाहिए। नंबर 1, विराट कोहली भारत के एकमात्र ऐसे खिलाड़ी हैं जिनके पास अपना प्राइवेट हवाई जहाज है। नंबर 2, इंडिया में सबसे ऊंची बिल्डिंग मुंबई में है। मुंबई में 2500 ऐसी बिल्डिंगे हैं जो 25 मीटर से भी ऊंची हैं। नंबर 3, अगर आप एक दिन में 11 घंटे कुर्सी पर बैठे रहते हैं तो आने वाले 3 सालों में आपकी मृत्यु 50% तक बढ़ जाएगी। नंबर 4, तितली एक छोटा सा कीट होने के बावजूद भी 17 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से उड़ सकती है। नंबर 5, शोर की वजह से हमारी आँखों की पुतलियाँ चौड़ी हो जाती है। नंबर 6, एक छिपकली का दिल 1 मिनट में 1000 बार धड़कता है। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दें।